हेलो एवरीवन, आई एम त्रिशा और आज गाइस फाइनली इतने टाइम बाद मेरा पीडब्ल्यू का पार्सल आ चुका है। तो गाइस मैंने लिया था उदय प्रो बैच, उसमें बुक्स इंक्लूडेड थी और भाई मैं इतना टाइम से उनका वेट कर रही थी और वो बुक्स आज जाके आई हैं। लाइक खैर देर आए दुरुस्त आए, आ तो गए, लेकिन मैंने तो उस पार्सल की उम्मीद ही छोड़ दी थी। लेकिन जब मैंने पार्सल खोला तो उसमें काफ़ी सारी बुक थी। खैर उसके बाद मैं किचन में चली गई थी कुछ बनाने के लिए, और जो कि बहुत ही वाहियात बना था। खैर मैंने सारी बुक्स खोल के देखी एंड सबसे ज़्यादा खतरनाक थी भाई मैथ्स की बुक। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, मैंने लिया है अप्लाइड मैथ्स और मैथ्स मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद है, लेकिन मुझे लेना पड़ा क्योंकि मेरे फ्यूचर में वो काम आ रहा था इस वजह से। और आज का मौसम बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया था तो मैं ऊपर चली गई थी। एट दैट्स इट, आई होप यू लाइक इट। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना।